अस्सलाम वालेकुम जी। साढ़े कोल टोका है जी फालतू जी, ਇਹਦਾ ਨਾ ਗੜਾਸਾ ਬਣਾ ਦਿਓ ਕਮਾਦ ਵੱਢਣ ਵਾਲਾ ਟੋਕੀ। ਹਾਂਜੀ हेलो खाओ। मैं फाड़ दूं। लो जी कमाद वाली टोकी साड़ी तैयार हो गई है जी। ये ला लियो कितने पैसे जी ये 700 ठीक हो गया जी। ये 700 रुपये तैयार हो गए। लो जी।